Hello everyone, welcome back to Arpita Sharma classes. This is the Hindu newspaper analysis and we are today going to cover the Hindu newspaper from 3rd of September till 8th of September. So 3rd से 8th September 2022 का the Hindu newspaper आज हम cover करने जा रहे हैं. 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th. तो यहाँ पर 6 दिन का जो हमारा newspaper है वो पूरा cover होगा इस lecture के अंदर. Within 20 to 25 minutes we'll be covering the entire 6 days backlog. Okay? So let's get started without any delay. फटाफट से हमें cover करना है तो जल्दी से शुरू कर देते हैं lecture. The first very important article is PM Modi announces PM Shri scheme. तो यहाँ पर you can see cabinet has approved the PM Shri scheme. What is it? Let us understand that. पढ़ लेते हैं क्या है ये पूरी scheme because it's important not just for your prelims examination but also for paper 2, essay, paper 3 and your optional का paper. ओके आपके जो ऑप्शनल के पेपर्स है फॉर एग्जांपल पब आपका पब एड आ जाता है ठीक है तो इन सभी ऑप्शनल्स के लिए भी ये स्कीम काफी इंपॉर्टेंट है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस पीएम श्री स्कीम हैज बीन लॉन्च्ड इट वाज लॉन्च्ड बेसिकली और अनाउंस्ड ऑन 5th ऑफ सितंबर एंड ऑन 8th ऑफ सितंबर इट हैज बीन पास्ड. सो इट इज अ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम. बेसिकली इट विल वर्क फॉर द अपग्रेडेशन एंड डेवलपमेंट ऑफ स्कूल्स. हमारे नेशन में जितने भी स्कूल्स है ना उनके अपग्रेडेशन के लिए और डेवलपमेंट के लिए ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए ये स्कीम काम करेगी. हाउ इट विल वर्क? It will act as a as exemplar school. That means it will build up modern infrastructure in the schools, selected schools. It will offer mentorship to other schools in the area, and there will be assessment of students on different parameters. Competency based assessment होगा, conceptual understanding of the topics उसके ऊपर assessment होगा. Now see in the earlier days in our school systems the system was very rustic. Why? Because in the schools we were made to cram things. Schools में होता क्या है ना cram करने के basis पे judge किया जाता है. जितना ज़्यादा अच्छे से आपने cram किया उतना ज़्यादा अच्छे से paper पे output आया और उसी के basis पर ranking या percentage या आपके scores आपको मिलेंगे. But now the education system is being changed. Now this education system is going to focus on your conceptual understanding which is also required in all the other aspects of your life. Abhi in UPSC na I have checked so many answer sheets right in the mock mains exam that I conduct and I have seen students they do not have basic knowledge of grammar whether it's Hindi grammar or English grammar. They have studied through English medium and still they lack basic understanding of tenses, basic understanding of nouns, pronouns, verbs, etc. And that, is very disappointing. English medium se padhe hain bachche, but jab main unki answer sheet dekhti hu, unko basic grammar hi nahi pata. Did ke saath first form of verb aayega ki third form of verb, unko ye bhi nahi pata. Itna nahi pata ki bhai pronouns aur nouns kaise use karne hain, conjunctions, modals kaise use karne hain, basic tenses. एक ही सेंटेंस में पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर तीनों को ऐड कर दिया है. वर्ब की नॉलेज नहीं है. तो ये जो चीजें हैं ना ये दिखाती हैं कि हमने कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं रट्टा पे ज्यादा फोकस किया है स्कूल टाइम में. नाउ इट्स ऑल गोइंग टू चेंज. ठीक है अब नाउ एजुकेशन सिस्टम इज गोइंग टू चेंज बिकॉज नाउ वी आर गोइंग टू फोकस ऑन कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग. एंड आपको पता है अगर आप स्कूल से ही कंसेप्चुअली चीजों को समझना शुरू करते हो तो आगे लेटर ऑन ये जो आप डिफरेंट एग्जाम्स देखते हो देते हो अपने करियर को ग्रो करने के लिए फाइनेंशियली सोशली खुद को स्टेबल और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए उसमें काफी हेल्प होती है. बट इफ योर कॉन्सेप्ट आर ऑल वीक देन इट बिकम्स वेरी टफ टू कम्पीट. ऑल दीज कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दे चेक योर कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग. ओके सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड दैट इज द एम ऑफ दिस स्कीम. यही एम है स्कीम का पीएम श्री स्कीम का टू क्रिएट अ होलिस्टिक वेल राउंडेड इंडिविजुअल हु आर इक्विप्ड विद key 21st century skills, skills related to coding, skills, the IT skills, skills related to conceptual understanding, competency based isme checks honge. Plus schools will be developed as green schools also. So from the very foundational stage, students will focus on water conservation, waste recycling, living an organic way of lifestyle. So this is going to be a wonderful initiative. Hamari jo future generation hai, उनके लिए ये काफी अच्छा रहेगा क्योंकि वी नो दैट क्लाइमेट इज चेंजिंग वेरी ड्रास्टिकली. अब क्लाइमेट जो है बहुत ही अपना भीषण रूप दिखा रहा है तो इस केस में ये ऑर्गेनिक लाइफस्टाइल,
ठीक है, वाटर कंजर्वेशन, वेस्ट रिसाइकलिंग, ये सारे स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी नॉलेज होना बच्चों को बहुत इंपॉर्टेंट है टू कोप अप विद द फ्यूचर क्लाइमेट चेंज। ओके, पॉइंट क्लियर? सो दैट इज द एसेंस ऑफ पीएम श्री स्कीम। नाउ आई होप यू आर नॉट अगेन रेक्टिफाइंग और क्रैमिंग दिस इंफॉर्मेशन। दैट सी आई बेग यू, मैं आपसे बहुत विनम्रता से आपसे हाथ जोड़कर ये बात बोल रही हूँ कि आप प्लीज चीजों को रटे नहीं। मैंने बच्चों के आंसर शीट्स चेक किए हैं, बहुत डिसमल स्टेट है आंसर शीट्स का। बच्चे क्रैम करने में लगे हुए हैं, रट्टे में लगे हुए हैं, और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपका रट्टंत विद्या नहीं चेक करती है, ये एग्जाम आपकी अंडरस्टैंडिंग चेक करती है। किसी चीज को ऐसे समझ लेना कि फिर आप अपने लैंग्वेज में उसे बहुत सिंपल तरीके से एक्सप्लेन कर सको। और रट्टा विद्या में क्या होता है कि जो रटा है उसको तोड़ मड़ोड़ के आप पेपर पे डाल देते हो, ना प्रेजेंटेशन होती है, ना अंडरस्टैंडिंग होती है, और ना ही वो अंडरस्टैंडिंग एक्सप्लेनेशन में रिफ्लेक्ट होती है। सो प्लीज अंडरस्टैंड द कोर ऑफ द टॉपिक एंड ऑन दैट बेसिस यू कैन राइट वंडरफुल आंसर्स इन योर मेंस एग्जाम। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं। नाउ दिस पर्टिकुलर स्कीम ना इज इट ऑल्सो फोकसेस ऑन sustainable development. Do you know that the sustainable development goals, goal number 4 focuses on education. आपको पता है जो sustainable development goals की हम बात करते हैं ना, United Nations talks about the SDGs. So the goal number 4 basically focuses on education. And sustainable development means when you develop without compromising the ability of future generations to meet their own needs. That means you are using the resources right now very judiciously so that those resources can also be utilized by your future generation. ऐसा नहीं है कि आज ही सारे resource खत्म कर देंगे use करके, future के लिए क्या बचेगा, आपके आने वाली पीढ़ी के लिए क्या बचेगा? ओके, सो ऐसे यूज करना चीजों को ताकि आपकी फ्यूचर जनरेशन से भी उससे फायदा उठा सके। एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑलवेज हैज थ्री काइंड ऑफ एलिमेंट्स और थ्री कोर एलिमेंट्स ऑन विच दिस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स आर बेस्ड ऑन: ग्रोथ, सोशल इंक्लूजन एंड एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन। ओके, आप अपनी ग्रोथ और सोसाइटल इंक्लूजन की तरफ फोकस कर सकते हो, बट डोंट लीव द एनवायरमेंट ऑल्सो प्रोटेक्टेड। ओके, लेट्स आंसर वन क्वेश्चन। सो हियर द क्वेश्चन इज, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स: सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स वर फर्स्ट प्रपोज्ड इन 1972 बाय अ ग्लोबल थिंक टैंक कॉल्ड द क्लब ऑफ रोम। सेकेंड, द सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैव टू बी अचीव्ड बाय 2030। देखो, सेकेंड स्टेटमेंट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। व्हाई? बिकॉज इट्स ऑलवेज एवरी डे इन न्यूज, या आपके न्यूज़पेपर में ना हर दिन न्यूज में रहता ही है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टारगेट ईयर इज 2030 राइट नाउ। सेकेंड स्टेटमेंट इज करेक्ट, हाउएवर फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग। बिकॉज 1972 में द क्लब ऑफ रोम इट बेसिकली पब्लिश द फर्स्ट रिपोर्ट हाउ वी कैन सेव एनवायरमेंट एंड हाउ वी कैन मेक श्योर दैट द रिसोर्सेज आर यूज्ड जुडिशियसली। बट सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स दे वर फर्स्ट अडॉप्टेड बाय यूनाइटेड नेशन मेंबर स्टेट्स इन 2015। ओके, इनको अडॉप्ट 2015 में किया गया, टारगेट ईयर वाज केप्ट एज 2030। हेंस स्टेटमेंट 2 इज करेक्ट, स्टेटमेंट नंबर 1 इज रॉन्ग। ठीक है, पॉइंट क्लियर? नाउ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स दे वर अडॉप्टेड इन 2015 बट दे वर बोर्न और दे वर इंट्रोड्यूस्ड इन द ईयर 2012। ओके, तो पहला स्टेटमेंट आपका एब्सोल्युटली इनकरेक्ट है। एंड रिमेंबर दैट एसडीजीज आर नॉट लीगली बाइंडिंग। बेसिकली ये टिप्स हैं, ये तरीके से, दीज आर वेज हाउ यू कैन फोकस ऑन ग्रोथ एंड सोशल इंक्लूजन व्हाइल आल्सो प्रोटेक्टिंग द एनवायरनमेंट, सो दे आर नॉट लीगली बाइंडिंग। कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, टीचर्स डे था 5th सितंबर को। थैंक यू ऑल फॉर योर वंडरफुल एंड लवली विशेस ऑन टीचर्स डे। नाउ टीचर्स डे पे ना वी सेलिब्रेट डॉक्टर सर्वेपल्ली राधाकृष्णन एंड ऑल द टीचर्स इन द नेशन। टीचर्स डे सेलिब्रेटेड एनुअली ऑन 5th ऑफ सितंबर एंड दिस डे ऑल्सो मार्क्स द बर्थ एनिवर्सरी ऑफ डॉक्टर राधाकृष्णन। Who was Dr. Radhakrishnan? A highly spiritual person who was a teacher, right, in his core. He was a writer and he was also India's first vice president and second president. Ye points aapko yaad rakhne hai. Ek bahut hi spiritual personality the, ye philosopher the. He used to focus on the philosophy of Advaita Vedanta. We will discuss this also. It's very important for art and culture. Iske upar questions prelims mein kaafi aaye hain. Students, they, because students these days are cramming things. Only few students are conceptually understanding things. Rest of them are cramming. So that is why they get confused in the Advaita
वेदांत, बट आई नो यू ऑल विल अंडरस्टैंड द कोर कॉन्सेप्ट ऑफ अद्वैता वेदांत. मुझे पता है मेरे से जो पढ़ रहे हैं ना बच्चे, वो कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर 100% फोकस करेंगे ही करेंगे. तो यहाँ पर अभी हम इसको समझेंगे. फर्स्ट लेट अस हैव अ लुक एट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा. ही ऑल्सो रोट द बुक कॉल्ड द फिलोसफी ऑफ रविंद्रनाथ टैगोर. देर आर अदर बुक्स दैट ही रोट, इंडियन फिलोसफी, फिलोसफी ऑफ उपनिषद, आइडियलिस्टिक व्यू ऑफ लाइफ, ईस्ट एंड वेस्ट सम रिफ्लेक्शंस. तो ये कुछ बुक्स हैं जो इन्होंने लिखी थी. दे विल गिव यू द नेम ऑफ द बुक एंड दे विल गिव यू द नेम ऑफ फोर ऑथर्स. देन दे विल आस्क यू विच ऑफ द फॉलोइंग ऑथर्स रोट दिस पर्टिकुलर बुक. सो यू हैव टू कीप दिस इन माइंड. ओके, ही वॉज अवॉर्डेड द भारत रत्न इन 1954. ही ऑल्सो रिसीव नाइटहुड इन 1931. ये यूनेस्को के एग्जीक्यूटिव बोर्ड के 1948 में चेयरमैन भी रह चुके हैं. ही एस्टैब्लिश द कृष्णार्पण चैरिटी ट्रस्ट. ओके, तो ये कुछ इनके अचीवमेंट्स हैं जो आप याद रखिएगा. नाउ लेट अस हैव अ लुक एट अद्वैत वेदांता. व्हाट इज अद्वैत वेदांत? अद्वैत, देखो द्वैत मीन्स टू, अद्वैत मीन्स नॉट डुअलिटी, द्वैत मीन्स डुअलिटी, गुड एंड बैड, इवल एंड यू नो गुड, दैट इज डुअलिटी. अद्वैत मीन्स नॉन डुअलिटी. अद्वैत का मतलब क्या होता है? नॉन डुअलिटी, विच इज ऑल्सो फॉलोड बाई रामकृष्ण परमहंस, मेनी स्पिरिचुअल लीडर्स, दे स्टिल फॉलो अद्वैत वेदांता. आदि शंकराचार्य यूज टू टॉक अबाउट अद्वैत वेदांता. It is a 3,000-year-old school of Hindu philosophy and spiritual practices. And this term called Advait, it first appeared as a Sanskrit term, which means not two, yani ki duality nahi. Theek hai? Advait teaches that moksha or freedom, which is also known as enlightenment, spiritual awakening or self-realization, it can be achieved in your lifetime. And the most prominent exponent of Advait was Adi Shankaracharya. Now, Advait ko hum direct inquiry bhi bolte hain. Have you heard about Ramana Maharishi ji? Kya aapne Ramana Maharishi ji ke baare mein suna hai? He used to say that if you want to achieve enlightenment, you can achieve it by self-inquiry. Aap self-inquiry ke through hi moksha achieve kar sakte ho. Direct inquiry. And this direct inquiry is known as Advait, which wherein you ask a question to yourself, Who am I? Now it sounds very easy na? Question puchna apne aap se kitna easy ho jata hai, main kaun hu? But do you know, if you sit in silence and ask yourself, Who am I? You will find it very hard to answer this question. Because if you say your name, that is the name given by your parents. If you say you are a son or a daughter, that is the your relationship, not who you are actually. Agar maan lo aapki koi family nahi hote, to aap relationship kaise batate, right? So who are you? And when you go deeper to answer this question, there is self-inquiry which leads to liberation and फ्रीडम और मोक्ष. जब आप इस क्वेश्चन के आंसर में डीपर जाने लगते हो, तब आपको पता चलता है कि ये सारी जो आप पोजीशंस होल्ड करके बैठे हो सोसाइटी में, अपनी लाइफ में, ये सब शेड होती जा रही है, ये रियल नहीं है. एंड अद्वैत वेदांतिन्स अंडरस्टैंड ब्राह्मण एज ट्रांसेंडिंग इंडिविजुअलिटी. दे सीक टू एस्टैब्लिश दैट द एसेंशियल कोर ऑफ योर आत्मन इज ब्राह्मण ओनली, यू ऑल आर वन. ड्यूअलिटी है ही नहीं, देयर इज नो ड्यूअलिटी. There is no you and I, there is no me and my neighbor, you all are one. Point clear? So your origination point is one. अब यहाँ पर क्या होता है कि एक सिंगुलैरिटी पे आके आप रुक जाते हो और आपको पता चलता है कि डिफरेंस था ही नहीं, कोई दो चीज थी नहीं, सिर्फ एक ही था, एक ओमकार, राइट? इन सिखिज्म आल्सो वी टॉक अबाउट एक ओमकार. सो यहाँ पर ना ये सारे रिलीजन्स दे आर टॉकिंग अबाउट दिस वन रियलिटी. ओके, एंड इन हिंदुइज्म दैट इज अद्वैत वेदांत. पॉइंट क्लियर? वेरी गुड. चलो लेट्स मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ते हैं. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट द नेक्स्ट आर्टिकल, इट इज पैक्ट्स ऑन वाटर पावर डिफेंस लाइकली एज हसीना अराइव्स इन दिल्ली. वी नो दैट मिस शेख हसीना हैज अराइव्ड इन इंडिया, राइट? तो यहाँ पर बांग्लादेश और इंडिया के रिलेशनशिप के बारे में आपको डीपली पढ़ना है फॉर योर PSIR ऑप्शनल एंड पेपर टू के लिए. इंटरनेशनल रिलेशंस आ जाता है. वी हैव टू डिस्कस व्हाट आर द यू नो पर्पस व्हाई शी हैज कम हियर.
Basically, there are pacts which have been signed between India and Bangladesh, and this visit pe unhone 7 pacts signed kiye hain. Theek hai, one pact is on the water sharing of Kushiyara River. Kushiyara River we have discussed in detail in our previous lectures in the month of August. Then she has also signed a memorandum of understanding between Council of Scientific and Industrial Research India and Bangladesh Council of Scientific and Industrial Research. So basically, scientific cooperation, water sharing, then there are agreements which have been signed on judiciary system to, you know, promote capacity building in judiciary, in the judiciary sector. Then railways mein personal training ki baat ki gayi hai, theek hai. Then IT tech mein inhone collaboration kiya hai, theek hai. And space technology or scientific research mein India Bangladesh has collaborated together. These are the different areas where India and Bangladesh have strengthened their collaboration. And then there is a talk of Hilsa fish also, which we get from Bangladesh. So yahan par you have to understand about Hilsa fish. This is the important for your prelims examination. Hilsa fish ka IUCN status hai least concerned. It's a species of fish which is related to herring in the family of Cupidae, and herring ke upar question aapke PYQ mein prelims mein already have been asked, so please study about it. This is the Hilsa fish over here, okay? And it's a salt water fish. However, it also travels in the sweet water of Ganges, and it contributes 12% of total fish production. And do you know it's a national fish of Bangladesh and state symbol in the Indian states of West Bengal and Tripura. These are the important facts for prelims. They can give you the name of 4 fishes and they will ask you which one is the national fish of Bangladesh. It is the Hilsa fish. ठीक है, आपको herring fish का भी example दे सकते हैं, but आपको Hilsa fish को ही mark करना है. Point clear? चलो आगे बढ़ते हैं. Another important article is preventive detentions rose in 2021. What is preventive detention? Preventive detention means detention of a person without trial or without giving him the arrest warrant, etc. Just to protect the national security of the nation. If you think a person can pose as a threat to the national security, right, or threat to the law and order, in that case you can confine that person in his premises. Uske ghar mein aap usko band karke rakh sakte ho. Agar aapko lagta hai wo इंसान नेशनल थ्रेट की तरह काम करेगा या लॉ एंड ऑर्डर को बर्बाद कर सकता है, ठीक है? एंड आर्टिकल 20, इसके लिए आपको कोई कोर्ट का ट्रायल या समन की जरूरत नहीं पड़ती है. आर्टिकल 22 ग्रांट्स प्रोटेक्शन टू पर्संस हु आर अरेस्टेड और डिटेन्ड. किसी भी इंसान को आप अरेस्ट या डिटेन करते हो तो उस इंसान को भी प्रोटेक्शन मिलती है आर्टिकल 22 के तहत. एंड डिटेंशन इज ऑफ टू टाइप्स, प्यूनिटिव एंड प्रिवेंटिव. प्यूनिटिव मीन्स टू पनिश अ पर्सन फॉर एन ऑफेंस कमिटेड बाय हिम आफ्टर ट्रायल एंड कन्विक्शन. जब भाई केस हुआ है उसके ऊपर, गिल्टी पाया गया है इंसान, कोर्ट केस हुआ है, गिल्टी पाया गया है, उसने कुछ क्राइम किया है, तब आप जब डिटेन करते हो जेल में उस इंसान को, वो प्यूनिटिव डिटेंशन होता है. बट ऑन द बेसिस ऑफ द नॉलेज दैट ही और शी माइट एक्ट एज अ थ्रेट टू द लॉ एंड ऑर्डर, अगर सस्पिशन होता है आपको कि भाई ये इंसान कुछ गड़बड़ कर सकता है, तो उस केस में आप प्रिवेंटिव डिटेंशन कर सकते हो. इस केस में आपको कोर्ट की प्रोसीडिंग्स की जरूरत नहीं है, ठीक है? एंड आर्टिकल 22 इज बेसिकली कैन बी स्टडीड इन टू पार्ट्स. वन इज द केसेस ऑफ ऑर्डिनरी लॉ, सेकंड इज केस ऑफ प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ. ऑलराइट, ये पॉइंट्स आपको यहाँ याद रखने हैं. Then the next important article, India to host Quad Senior Officials Meeting Week. So अभी quadrilateral senior official की meeting होने वाली है इंडिया में September 5 से September 6 के बीच में. It is Quad SOM, that is Quad Senior Official Meetings. Do you know quadrilateral security? This particular organization is built up of 4 member countries, India, Japan, US, Australia. And basically इसमें क्या होता है, एक collaborative, एक आप बोल सकते हो organization है, wherein the 4 countries have come together to talk on topics of mutual interest, and basically they focus on the Indo-Pacific regions. Okay, ye point aapko yahan yaad rakhne hai. Now this is a very wonderful topic which can be relevant for your ethics and essay paper and paper 1. Special maternity leave in case of infant death. देखो आपको यहाँ maternity leave women को मिलती है जब बच्चा पैदा होता है, but in case the infant dies, that is also a huge grieving incident for a woman, for a mother, right? एक माँ के लिए सबसे ज़्यादा दुखदाई वो incident होता है जब उसका जन्मा बच्चा, उसकी मृत्यु हो जाती है. एंड इट्स वेरी हार्ड फॉर अ पर्सन टू कम आउट ऑफ द ग्रीविंग प्रोसेस. अगर आप
आपके किसी क्लोज वन को खो देते हो, वो ग्रीविंग प्रोसेस कितना ज्यादा हार्ड होता है। आप सोचो, जस्ट अभी बेबी पैदा हुआ है और माँ ने उसको खो दिया, तो वो ग्रीविंग प्रोसेस इज अनइमेजिनेबल। एंड कीपिंग दैट इन माइंड, कीपिंग ह्यूमैनिटी एंड एम्पथी इन माइंड, सेंटर हैज डिसाइडेड टू ग्रांट 60 डेज स्पेशल मटर्निटी लीव फॉर वुमेन सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज इन केस ऑफ स्टिल बर्थ और डेथ ऑफ एन इन्फेंट विद इन अ फ्यू डेज ऑफ बर्थ। एंड दैट इज अ वेरी यू नो गुड स्टेप टेकन बाय द सेंटर, कीपिंग इन माइंड द एम्पथी अटैच्ड विद द मदरहुड। ओके, तो ये आपको पॉइंट आपके एथिक्स के पेपर के लिए भी याद रखना है। एज अ ह्यूमन बींग ऑल्सो रिमेंबर इट, बिकॉज यू विल बी सून अ पार्ट ऑफ द सेंटर, राइट? आप भी जल्द ही सेंट्रल गवर्नमेंट के पार्ट होने वाले हो, गवर्नेंस के पार्ट होने वाले हो, सो यू शुड कीप दिस इन माइंड। ओके, कमिंग ऑन टू अ वेरी वंडरफुल आर्टिकल। अब ये हिस्ट्री से रिलेटेड जो आर्टिकल है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। हियर द आर्टिकल सेज अ गोल्डन मेमोरी ऑफ राजा महेंद्र वर्मन। So here a coin has been found which belongs to the period of you know the Chalukya dynasty. तो यहाँ पर एक राजमुंद्री नाम की state है जो आपको याद रखना है, ठीक है? Here it is in आंध्र प्रदेश, यहाँ पर है राजा मुंद्री, ठीक है? Earlier it was known as राजा महेंद्र वर्मम, ठीक है? Now basically it lies at the head of Godavari River Delta. And यहाँ पर according to the available literature ना, राजा राज नरेंद्र who was the eastern Chalukya dynasty ruler, he used to rule Rajamundri. Today it is known as Rajamundri. Earlier it was known as Raja Mahendra Varman. ठीक है, 1022 AD में इसको राजा महेंद्र वर्मन के नाम से जाना जाता था इस प्लेस को। एंड इट इज क्रेडिटेड विद बिल्डिंग सिटी ऑन द बैंक्स ऑफ गोदावरी रीजन। एंड देयर आर 7 गोल्ड कॉइंस व्हिच हैव बीन यू नो एक्सकवेटेड हियर। ठीक है, पॉइंट क्लियर? तो ये आपको आर्ट एंड कल्चर के पर्सपेक्टिव से यहाँ पर याद रखना है। Plus, you have to study about the Chalukya dynasty also. It's a part of your medieval and ancient Indian history. The next important article, scientists remain skeptical about how nano urea benefits crop. So, yahan par na bhi recently it was also news that our Prime Minister launched country's first liquid nano urea plant in Gujarat. So, that is also important. They can ask you, the first liquid nano urea plant was established where? It is in Gujarat. What is liquid nano urea? It's a fertilizer patented and sold by Indian Farmers Fertilizer Cooperative Limited. So, first thing is it is fertilizer. And second is it is approved by government for commercial use. ठीक है, ये पॉइंट याद रखना, commercial use के लिए। First it's a fertilizer, then commercial use है इसका, government ने approval दे दी है। Why? Because it has the potential to reduce import bill, but several scientists and several experts are skeptical ki bhai how it is going to benefit the crops. Okay, urea is a chemical nitrogen fertilizer. It is white in color. Aapne dekha bhi hoga, you must have seen, right? If you have studied about agriculture thoda bahut bhi agar aapko yaad hai to aapko pata hoga ki urea jo hai na, we studied about it in class 6 to class 9. Class 6 se 9th ke beech mein geography mein humne padha tha urea ke bare mein. If you remember, agar aapne conceptually अपने स्कूल टाइम में पढ़ाई की थी तो आपको याद होगा कि यूरिया व्हाइट इन कलर होता है। इट्स अ मेजर न्यूट्रिएंट व्हिच इज रिक्वायर्ड बाय द प्लांट्स एंड इट इज एसेंशियली इन द फॉर्म ऑफ नैनो पार्टिकल। इट इज स्प्रेड ऑन द लीव्स एंड देन द प्लांट एब्जॉर्ब्स इट। Now the you know liquid nano urea, this fertilizer in the nano form, it provided a targeted supply of nutrients to the crops. जो कि leaves के ऊपर जो stomata होते हैं ना, again if you had studied stomata class 10th में we studied about it in biology, and if you were conceptually studying right in class 10th, then you must have remembered stomata, जो tiny opening and pores होते हैं leaves के ऊपर, हमने microscope में भी देखे थे। मुझे clearly याद है वो दिन भी जब मैंने stomata leaves में पहली बार देखा था, ठीक है, अंडर द माइक्रोस्कोप, आई क्लियरली रिमेम्बर इट। तो थैंकफुली हमारे जो टीचर्स थे ना स्कूल में, वो काफी कंसेप्चुअली चीजों को अच्छे से समझाते थे। बायोलॉजी वॉज माई फेवरेट सब्जेक्ट इन क्लास 10. आई वंस इवन थॉट कि मैं साइंस ले लूंगी, ठीक है, बट देन फिजिक्स मेरे पल्ले नहीं पड़ती थी। तो चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ अकॉर्डिंग टू इफको, अ बॉटल ऑफ नैनो यूरिया कैन इफेक्टिवली रिप्लेस एटलीस्ट 1 bag ऑफ यूरिया, सो इट विल रिमूव आवर इंपोर्ट डिपेंडेंस। ओके, अगर हम इंडिजीनियसली लिक्विड नैनो यूरिया की प्रोडक्शन करते हैं तो हमारा इंपोर्ट डिपेंडेंस भी यहाँ पर कम हो सकता है। लेट अस अंडरस्टैंड द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस लिक्विड नैनो यूरिया। दिस पेटेंटेड प्रोडक्ट इज एक्सपेक्टेड टू नॉट ओनली सब्स्टिट्यूट इंपोर्टेड यूरिया दैट आई जस्ट एक्सप्लेन टू यू, बट इट विल प्रोड्यूस बेटर रिजल्ट्स इन फार्म्स। इट विल रिड्यूस कंट्रीज सब्सिडी बिल, क्योंकि इंपोर्ट हमारा डिपेंडेंस कम होगा तो सब्सिडी बिल भी कम होगा। इट विल हेल्प इंक्रीज क्रॉप प्रोडक्टिविटी एंड इट विल रिड्यूस सॉइल वाटर एंड एयर पोल्यूशन।
नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल डार्क स्काई रिजर्व टू कम अप इन लद्दाख. अगेन ये प्रिलिम्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है. फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड इनिशिएटिव है वेयर इन द डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैव अनाउंस्ड दैट दे आर गोइंग टू सेट अप इंडियाज फर्स्ट डार्क स्काई रिजर्व इन हानले विच इज इन लद्दाख. ओके नाउ बेसिकली इट्स अ डेजिग्नेशन विच इज गिवन टू अ प्लेस दैट हैज पॉलिसीज इन प्लेस टू इंश्योर दैट अ ट्रैक्ट ऑफ लैंड और रीजन हैज मिनिमल आर्टिफिशियल लाइट इंटरफेरेंस. आर्टिफिशियल लाइट द ट्यूब लाइट्स इन योर होम द एलईडीज sector, these are all artificial light. Na? Natural light is that which comes from the sun and the moon. Moon or sun se jo bhi light aapko naturally milti hai, wo natural light hoti hai. Artificial to hum tube lights wagera LEDs lagate hain. To dark sky reserve ek aisa area hota hai jisko ye designation diya jata hai jahan par artificial light ki interference minimum hoti hai. Theek hai? To yahan par International Dark Sky Association, it is a US based non-profit that designates places as International Dark Sky places. To which organization or association terms a place as an international dark sky place? It is International Dark Sky Association, which is based in USA. Another important point for prelims. Now let us solve this question asked in 2018 prelims. 2018 mein question aaya tha. Consider the following phenomena. Light is affected by gravity. Universe is constantly expanding. Matter warps its surrounding space time. Which of the above is or are the prediction or predictions of Albert Einstein's general theory of relativity? Science and tech is very important and the articles, if they are on science and tech, please pay major attention to them because is tarike ki question can be asked. Okay? So here the correct answer is D. Yahan correct answer aapka D hai. All the above statements are correct. The next important article, India gets its फर्स्ट नेजल कोविड वैक्सीन. तो नेजल वैक्सीन आ गई हैं, यानी कि नाक में ही इंजेक्शन होगा, कोविड के प्रति प्रोटेक्शन मिल जाएगा. ठीक है, जैसे वेयरवुल्फ्स को मारने के लिए सिल्वर बुलेट चाहिए होती है, ऐसे कोविड 19 को मारने के लिए हमें नेजल वैक्सीन चाहिए. नाउ हियर द फर्स्ट ऑफ नेजल वैक्सीन टारगेटिंग द SARS-CoV-2 वर अप्रूव्ड दिस वीक. नाउ लेट्स लुक एट देम. एडवांटेजेस क्या है? बेटर लंग प्रोटेक्शन होगा इससे, दे हैव शोड बेटर लंग प्रोटेक्शन. देन इट मेक्स वायरल एंट्री वेरी डिफिकल्ट बिकॉज एंट्री का रूट नाक से होता है, ब्रीदिंग से. ठीक है, एंड पॉसिबल ड्रॉप इन इंफेक्टिविटी आल्सो. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दिस. देखो, एक तो हमारे पास दो वैक्सीन है. फर्स्ट इज कॉन्विडेशिया एयर विच इज प्रोड्यूस्ड बाय कैंसिनो बायोलॉजिक्स एंड सेकंड इज इनकोवैक विच इज प्रोड्यूस्ड बाय भारत बायोटेक. सो यू हैव टू रिमेंबर प्रोड्यूसर्स. यहाँ पर आपको प्रोड्यूसर्स याद रखने हैं इनके. ठीक है, वैसे तो दीज वैक्सीन आर सेफ बट दे आर टफ टू गेट राइट. एफिकेसी डिपेंड्स ऑन एंटायरली ऑन द बायो इंजीनियरिंग एंड प्लेटफॉर्म इन्वॉल्व, कैंडिडेट की इनर हेल्थ एंड इनर यू नो जो बायोलॉजिकल मेडअप है उस पर भी डिपेंड करता है कि वैक्सीन कितनी इफेक्टिव रहेगी. द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, येट टू गेट जीरो FIR अगेंस्ट IAS ऑफिसर. बेसिकली आप आर्टिकल, ये न्यूज इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ये इंपॉर्टेंट है कि जीरो FIR एग्जाम के पर्पज के लिए क्या होता है. Zero FIR was in very famously news after Nirbhaya case. Nirbhaya का जो case हुआ था तो उसके बाद zero FIR काफी prominently news में आ गई थी. It means that FIR can be filed in any police station irrespective of jurisdictional limitations. Earlier before Nirbhaya case, what used to happen that if a certain you know bad events have happened to you in a particular area, then you have to go to the police station of that particular area to file the FIR. अगर आप किसी और area में जाते हो तो वहाँ के police वाले भगा देंगे ये बोल के ये हमारे jurisdiction में नहीं आता. But zero FIR says कि भाई आप किसी भी police station में अपनी complaint डाल सकते हो, jurisdictional limitation matter नहीं करती. ठीक है, the respective police station takes in the FIR and marks it as a zero FIR by giving it a serial number zero and immediately transfers the documents over to the concerned jurisdiction. So it you can say speeds up the जस्टिस प्रोसीजर. जो भी जस्टिस प्रोसीजर है कि डिले नहीं होता, ठीक है, क्राइम को रिकॉर्ड करने में और एविडेंसेस गैदर करने में. एंड इफ द पुलिस ऑफिसर फेल्स टू कंप्लाई विद द रजिस्ट्रेशन ऑफ जीरो FIR, देन ही आइदर मे बी कैन बी टेकन ऑफ फ्रॉम हिज ड्यूटी और ही विल बी प्रोसिक्यूटेड अंडर सेक्शन 166A ऑफ IPC. देन अ वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, पॉजिटिव सेक्युलरिज्म इज अलाउड स्टूडेंट ऑफ सुप्रीम कोर्ट इन द हिजाब केस. तो यहाँ पर ना हमें पॉइंट याद रखना है सेक्युलरिज्म का. डू यू रिमेंबर 2017 का क्वेश्चन पेपर, मेंस का पेपर 1? डू यू रिमेंबर इट? There was a very controversial question on secularism in that paper. Go to through that paper today and see if you can solve that question, if you understand that question.
Secularism, basically, what is it? When you separate religion from political, economic, social and cultural aspects of life. जब आप religion को बाकी सारे aspects से बाहर निकाल लेते हो, जब आप समझते हो कि religion purely personal matter है, उसे बाकी चीजों में नहीं include करना, okay? That is a judicious way of thinking. So the term secular means being separate from religion, so that you can rationally and logically look into the situations and look at life. जब आप religion को बाहर निकाल के रखते हो, side में रखते हो, अपना personal matter बनाते हो, तो बाकी चीजों को आप rationally, logically देख सकते हो. And secularism has two types, positive and negative. What is positive secularism? Where the state plays the role of enabler. Okay, when the state enables the exercise of fundamental rights and religious freedoms separately with a rationalistic point of view. A nation performs positive secularism when constitution of that country has more power than the religion. जब constitution को priority दी जाती है, जब law को constitution को आगे रखा जाता है, ठीक है, तो उसको हम positive secularism बोलते हैं. अब आप समझ ही गए होंगे negative secularism क्या होगा. And the Indian interpretation of secularism comes from the Vedic precept. हमने ये secularism वर्ड कहाँ से लिया है, हमने यहाँ से वैदिक सिविलाइजेशन से लिया है, वेयर दे यूज्ड टू से सर्ज धर्मा समभावा. ओके, व्हाट डू यू मीन बाय दिस? सर्ज धर्मा समभावा, इसके अनुसार सभी धर्मों द्वारा अनुसरण किए जाने वाले मार्ग भले ही अलग हो सकते हैं, किंतु उनका गंतव्य एक ही है. राइट, बेसिकली स्वामी विवेकानंदा, महात्मा गांधी जी, रामकृष्ण परमहंस, दे यूज्ड टू अडॉप्ट दिस लाइन. दिस लाइन इंग्लिश मीन्स दैट वी नो दैट देयर आर डिफरेंट रिलीजन्स, बट देयर डेस्टिनेशन इज वन ओनली. जर्नी मे बी डिफरेंट, बट डेस्टिनेशन इज वन. ओके, पॉइंट क्लियर? That is the positive secularism. That is the concept of secularism. So this was all for today. I hope आपको ये आज का newspaper analysis अच्छा लगा होगा. हमने सारे important articles अच्छे से ना इसमें cover कर लिए हैं. And there is an important news for all of you. There is a news that I came across that Queen Elizabeth II has died. She was 96 peacefully. She has died in the Buckingham Palace. It has also confirmed that Her Majesty Queen Elizabeth II had died at the age of 96. Just अभी मुझे ये news मिली तो मैंने सोचा आपके साथ share कर लेती हूँ. Past 70 साल से ये यूके की monarch रही हैं. अब 96 की age में इनका finally निधन हो गया है. तो यहाँ पर हम अपना lecture end कर रहे हैं.